नमस्कार दोस्तों, सुरुचि एवं किचन में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे सिंपल तीखी पूरी। यह आप नाश्ते के लिए भी बना सकते हो। यह बहुत ही झटपट बनती है, तो चलिए देखते हैं। तीखी पूरी बनाने के लिए हम लेंगे 1.5 कटोरी ज्वार का आटा, 1 कटोरी बेसन, गेहूं का आटा लेंगे 1 कटोरी, हरी मिर्च और लहसुन का पेस्ट लेंगे। ये लेंगे 2-3 चम्मच लेंगे। लाल मिर्च पाउडर, मोहन के लिए तेल, हरा धनिया को बारीक कट करके लेंगे। यहाँ पे 1 कटोरी हरा धनिया लेंगे, हींग, हल्दी पाउडर, पानी, जीरा पाउडर, अजवाइन पाउडर, तलने के लिए तेल। सबसे पहले मिक्सिंग बाउल में डाल देंगे 1.5 कटोरी ज्वार का आटा, 1 कटोरी बेसन का आटा, 1 कटोरी गेहूं का आटा, हरी मिर्च और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे 2 चम्मच, जीरा पाउडर डाल देंगे 1 चम्मच, अजवाइन पाउडर डाल देंगे 1 चम्मच, हींग डाल देंगे आधा चम्मच, हल्दी पाउडर डाल देंगे आधा चम्मच, लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे 1 चम्मच, नमक डाल देंगे 1 चम्मच। आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल दीजिए। अभी इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ धनिया, इसे मैंने अच्छे से धो के लिया है, वो डाल देंगे 1 कटोरी। सभी चीज़ों को चम्मच से अच्छे से मिक्स करके लेंगे। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डाल देते हैं मोहन के लिए तेल। यहाँ पे हम 4-5 चम्मच तेल डाल देंगे। तेल डालने के बाद अब हम इसे अच्छे से मिक्स करके लेते हैं। अभी हम इसमें ऐड कर देंगे पानी और इसका आटा गूंद लेंगे। हम यहाँ पे थोड़ा थोड़ा कर पानी ऐड करेंगे। हमें यहाँ पे ज़्यादा पतला आटा नहीं गूंदना है। और पानी ऐड कर देते हैं। हमें यहाँ पे ज़्यादा सख्त आटा भी नहीं गूंदना है। हम यहाँ पे नरम आटा गूंद लेंगे। आटा अच्छे से गूंदने के बाद अब हम इसके ऊपर डाल देंगे 1 चम्मच तेल। तेल को हम फिर से एक बार मिक्स करके लेंगे अच्छे से। आटा रेडी है। अब हम इसकी पूरी बना के लेते हैं। सबसे पहले हम एक बड़ा लोहिया लेंगे। लोहिया बन चुका है। अब हम इसको ज्वार का पलथन लगा लेंगे। इसे बेल के लेते हैं। हमें यहाँ पे ज़्यादा पतला बेलना नहीं है। मैंने इसे अच्छे से बेल के लिया है। अब हम इस कटोरी से इसकी पूरियाँ बना के लेते हैं। सभी पूरियाँ बन चुकी है। प्लेट में निकाल के लेते हैं। अभी जो आटा बचा है इसकी फिर से पूरियाँ बना लेंगे। मैंने तेल को गर्म होने के लिए रख दिया था। थोड़ा सा आटा इसमें डाल के देखते हैं तेल गर्म हो चुका है या नहीं। आटा ऊपर आ चुका है, तेल गर्म हो चुका है। इसमें पूरियाँ डाल देते हैं। इन्हें तलते समय यहाँ पे हम गैस की फ्लेम मीडियम रखेंगे। इस तरह से हम चम्मच से ऐसे बीच बीच में तेल इसके ऊपर डालेंगे। यहाँ पे हमें इसे ब्राउन कलर आने तक अच्छे से तल के लेना है दोनों साइड से। इसे पलट देते हैं। यहाँ पे दोनों साइड से ये अच्छे से तल चुकी है। प्लेट में निकाल के लेते हैं। और 2 पूरियों को मैं डाल रही हूँ। इन्हें भी तल के लेते हैं अच्छे से।
यहाँ पे हमारी पूरी अच्छे से फूल चुकी है। हमें यहाँ पे मीडियम फ्लेम पे इसे तल के लेना है। इसे पलट देते हैं। ये अच्छे से तल चुकी है, प्लेट में निकाल के लेते हैं और इसी तरह से बाकी बची हुई पूरियों को तल के लेते हैं। यहाँ पे मैंने सभी पूरियों को तल के लिया है। तैयार है हमारी तीखी पूरी। आपको यह रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।